एक क्वेश्चन दिया गया, न्यूरोलॉजिस्ट वाज इंटरेस्टेड इन द यूजिंग बाय द पैच क्लैम्प्स टेक्निक्स फ्लोइंग द स्टेटमेंट ऑफ द रिलेटिव टू दिस टेक्निक्स, which one of the following this combination will be achievable using the patch clamps techniques? First statement है intracellular movement of ion channel, गलत। पोस्ट ट्रांसलेशन और मॉडिफिकेशन ऑफ द आयन चैनल प्रोटीन, ये भी गलत है। ये स्टेटमेंट गलत है तो इसका मतलब ये भी गलत है, इसका भी ये भी गलत हो गया। और पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन ऑफ आयन चैनल प्रोटीन, स्टेटमेंट भी गलत है। तो सी और डी ऑटोमेटिक आ गया। तो देख लेते हैं। लिगेंड्स दैट आर कंट्रोल ऑफ द ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ द आयन चैनल, सही बात है ये। चेंज ऑफ द करंट फ्लो इन ए सिंगल आयन चैनल, ये भी करेक्ट है। इसका मतलब सी ऑप्शन, सी और डी करेक्ट।